Welcome students. In the last lecture we have conducted the SN2 mechanism. Okay. Now SN1, SN2 is finished. Now some stereochemistry is there belonging to SN1 and SN2. Okay. But before starting the stereochemistry, with stereochemistry we have to learn optical activity. Okay, optical activity is a part of stereochemistry, but we should know about the basic elements of the optical activity. Okay, now one more thing I want to give you homework, that is difference between SN1 and SN2, that you have to prepare in your notebook. Now first of all we have to see the optical activity. Optical activity mein hum kuch basic points pehle study karenge. Basic points like ordinary light. Okay. Ordinary light. Now what do you mean by ordinary light? Ordinary light hum kise kehte hain? What do you mean by ordinary light? Anyone know? Ordinary light is a light which consists of different wavelengths. मतलब ऐसा light जिसमें बहुत सारे light mix है और सबके wavelength अलग अलग है. Okay? Means ordinary light is nothing but it is a mixture of different lights. Okay? And they can vibrate in all direction. Okay, this is ordinary light. Means the rays which are coming from the sun is ordinary light. Okay, the light which are coming from the bulb, ordinary light. Okay, so this is a ordinary light, and which can propagate, which can vibrate in all direction. Okay, this is a ordinary light. We have one another light, that is monochromatic light. Okay, this point is over. Okay, this is monochromatic light. Monochromatic light, as the word itself says, that mono means one, chroma means color, okay, and light means light. Okay, means one colored light. Okay, means aisa light jiska ek hi color hoga, ek hi color hoga to ek hi wavelength hogi. To agar bola jaye to light which consists of only one wavelength. Okay, the light which have only one wavelength. Okay, and we are aware of wavelength. Okay, okay, now what we are doing, plane polarized light, sorry, ordinary light mixture hota hai bahut sari light ka. Okay, this light is passing through the nickel prism. Okay, nickel prism is consist of calcium carbonate. जब इसमें से लाइट बाहर आएगा तो वो कन्वर्ट हो जाएगा काहे में, मोनोक्रोमेटिक लाइट में. मींस जब निकल प्रिज्म में से बाहर आने वाला लाइट हमें मिलेगा तो वो मोनोक्रोमेटिक लाइट होगा, एक ही वेवलेंथ वाला लाइट होगा, एक ही कलर वाला लाइट होगा. ओके, और उसका डायरेक्शन और प्रोपोगेशन एक ही होगा. ओके, और इसी मोनोक्रोमेटिक लाइट को हम प्लेन पोलराइज लाइट कहते हैं. नाउ प्लेन पोलराइज लाइट को हम इस ग्लास ट्यूब में से पास करेंगे. वी आर पासिंग द प्लेन पोलराइज लाइट फ्रॉम दिस ग्लास. ओके, दिस ग्लास कंटेनिंग ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड. ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड के प्रेजेंट होने की वजह से, ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड, दिस ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड कैन रोटेट द प्लेन ऑफ लाइट. वो लाइट के प्लेन को क्लॉकवाइज घुमा सकता है और एंटी क्लॉकवाइज. मतलब मोनो प्लेन पोलराइज लाइट इज ओके ट्रैवलिंग. बीच में क्या आ गया,
बीच में आ चुका है ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड। अगर ये ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड लाइट को लेफ्ट साइड में डाइवर्ट कर देता है और राइट साइड में डाइवर्ट कर देता है, राइट साइड में अगर डाइवर्ट कर दिया तो हम बोलेंगे क्लॉकवाइज, और एंटी लेफ्ट साइड में डाइवर्ट कर दिया तो हम बोलेंगे एंटी क्लॉकवाइज। अगर क्लॉकवाइज घुमा देता है इसको प्लेन पोलराइज लाइट को, देन वी विल से ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड है ये। और ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड कौन सा है ये, क्लॉकवाइज घुमा दिया तो डेक्स्ट्रो कंपाउंड है। और अगर लाइट को एंटी क्लॉकवाइज घुमा दिया तो हम बोलेंगे कि ये लेवो कंपाउंड है। तो मतलब ये हो गया, वी हैव क्लासिफाइड द ऑप्टिकल आइसोमर इंटू टू टाइप्स, डेक्स्ट्रो कंपाउंड एंड लेवो कंपाउंड, डेक्स्ट्रो आइसोमर और लेवो आइसोमर। ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट द बेसिक ऑफ ऑप्टिकल एक्टिविटी। ओके, नाउ वी हैव टू कंपाउंड्स, टू ऑप्टिकल एक्टिव कंपाउंड्स, दैट इज डेक्स्ट्रो कंपाउंड एंड लेवो कंपाउंड। डेक्स्ट्रो कंपाउंड क्या करता है, डेक्स्ट्रो कंपाउंड के पहले हम प्लस साइन लिखते हैं और लेवो कंपाउंड के पहले हम माइनस साइन लिखते हैं। ओके, डेक्स्ट्रो कंपाउंड प्लेन पोलराइज लाइट को क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करता है, लेवो कंपाउंड प्लेन पोलराइज लाइट को लेफ्ट साइड में या एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में डाइवर्ट करता है। ओके, सो दिस इज डेक्स्ट्रो एंड लेवो कंपाउंड। अगर हम अगर हम डेक्स्ट्रो कंपाउंड और लेवो कंपाउंड, डेक्स्ट्रो कंपाउंड और लेवो कंपाउंड को इक्वल क्वांटिटी में लेकर सॉल्यूशन प्रिपेयर कर ले तो ये बन जाता है रैसिमिक मिक्सचर। क्या किया हमने, इफ वी हैव टेकन इन इक्वल क्वांटिटी प्लस आइसोमर एंड माइनस आइसोमर, डेक्स्ट्रो आइसोमर एंड लेवो आइसोमर, ओके, इन इक्वल क्वांटिटी एंड मिक्स टुगेदर एंड हैव अ सॉल्यूशन, दिस सॉल्यूशन इज नोन एज रैसिमिक मिक्सचर। एंड रैसिमिक मिक्सचर इज नॉट ऑप्टिकली एक्टिव, मीन्स दिस इज ऑप्टिकली इनएक्टिव। This mixture, this racemic mixture will never divert the plane polarized light in clockwise or in anticlockwise. Okay, because the effect of positive isomer and effect of negative isomer will neutralize and it will become optically inactive. Okay, so this is all about the ऑप्टिकल एक्टिविटी। एंड वी हैव सीन डेक्स्ट्रो रोटेटरी आइसोमर एंड लीवो रोटेटरी आइसोमर एंड रैसेमिक मिक्सचर। ओके, एंड होप यू हैव अंडरस्टैंड। इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम यू कैन कमेंट इन कमेंट बॉक्स। ओके, यू कैन टेल मी डायरेक्टली। ओके, यू कैन व्हाट्सएप मी, यू कैन कॉल मी। ओके, नाउ आफ्टर दिस वील सी the optical activity or stereochemistry belonging to some compounds of haloalkane and halogene. We'll take some examples and try to understand how the optical activity or stereochemistry works. And today's homework is you have to differentiate between SN1 and SN2. Dono hi column mein aapko maximum 10 points note karne hain. Okay?